फ्रिज दिन राति चलिले मासकु केते आसे बिल। गोटे दिन रे फ्रिज केते वाट विद्युत खर्च करे जानतु केते लिटर फ्रिज रे केते आसे विद्युत बिल। वैद्युतिक उपकरण गुड़िकर व्यवहार आम जीवन को सिना सरल कर देछि हेले आम खर्च रे वृद्धि करिछि। सेथि मध्यरु फ्रिज एभली एक वैद्युतिक उपकरण जहाँ वर्तमान समय रे घरे घरे देखिबाकू मिलुछि। मार्केट रे विभिन्न कंपनीर फ्रिज सबु बिक्री हेउछि। फ्रिज किनिबा बेले एहार शक्ति मूल्यांकन बा फ्रिज टी केते स्टार, एहार लिटर क्षमता केते एवं कूलिंग टेक्नोलोजी प्रति ध्यान दिया जाए जद्वारा फ्रिज टी केते शक्ति व्यवहार करिवो ताहा निर्णय करि हुए। तेबे जानिछंती कि गोटे साधारण फ्रिज केते वाट विद्युत खर्च करे? एहा जानिबा पूर्वरु प्रथमे फ्रिज रो विद्युत शक्ति व्यवहार को प्रभावित करुथुबा कारण गुड़िक जानि रखंतु। अनेक लोकंको धारणा थाए कि फ्रिज जेते बड़ होइथाय सेते अधिक विद्युत खर्च करे। यद्यपि एहा सत जे फ्रिज रो आकार एहार विद्युत व्यवहार क्षमता को बढ़ाई थाए, किंतु फ्रिज अधिक विद्युत व्यवहार करिवार आहुरी केतेक अन्य कारण मध्ये रहिछि। एक बड़ फ्रिज रे अधिक स्थान रहिथाय, तेणु सबु स्थान को ठंडा रखिबा पई फ्रिज को अधिक विद्युत आवश्यक होइथाय। फ्रिज रो कूलिंग क्षमता मध्ये अन्य एक कारण। प्रति फ्रिज रे लिटर अनुसार एहार ठंडा करिबा क्षमता लेखा जायथाय। खाद्य को ठंडा करिबा एवं भीतर तापमात्रा को कम रखिबा पई फ्रिज उत्ताप को बाहर को छाड़ी थाए। गोटे फ्रिज जेउ बेगरे उत्ताप को बाहर को छाड़ी थाए एहाकु तार कूलिंग क्षमता कहा जाए। फ्रिज रो कूलिंग क्षमता जेते अधिक होइथाय एहाकु चलाइबा पई सेते अधिक वाट रो विद्युत खर्च करिथाय। फ्रिज रो शक्ति मूल्यांकन बा स्टार मध्य विद्युत खर्च करिवार आउ एक कारण। बीईई स्टार रेटिंग फ्रिज रे शक्ति दक्षता अधिक देखाए। फ्रिज रे जेते अधिक स्टार थाए एहा सेते कम विद्युत खर्च करे। एहा छडा फ्रिज को केते थर खोला जाउछि एहा मध्य तार विद्युत व्यवहार उपरे प्रभाव पकाई थाए। फ्रिज को बारंबार खोलिबा द्वारा ता भितरे गरम पवन प्रवेश करिथाए एवं भितरर तापमात्रा को बढ़ाई थाए, जहा पुनर्बार ठंडा हेबा पई अधिक विद्युत आवश्यक करे। तेणु फ्रिज को बारंबार खोलिबा एवं बंद करिबा द्वारा मध्य विद्युत खर्च बढ़िथाए। जदि आपणक फ्रिज 345 लिटर तेबे एहा वर्षकु 195 यूनिट विद्युत खर्च करिवो। 195 को 12 द्वारा विभक्त कले हेबो 16.25 यूनिट, जहाँकि आपणकर गोटे मासर विद्युत खर्च। मनकर गोटे यूनिट विद्युत रो मूल्य 7 टंका, तेबे 16.25 गुणन 7 इक्वल टू 113.75 टंका। एथिरु फ्रिज गोटे दिन रे केते विद्युत खर्च करे आपण जानि परिबे। वीडियोटी भल लागिथिले लाइक करंतु। आगो को एभली अपडेट पाइबा पई हम चैनल को सब्सक्राइब करी पाखरे थिबा बेल आइकन को क्लिक करंतु एवं सोशल मीडिया रे हमकु फॉलो करंतु।